سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نغدوهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم وبكل القوة ندفعهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون. يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ تعالیٰ کی شیطان مردود سے. شروع کرتا ہوں میں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان بڑی رحمتوں والا ہے. یہی ہے وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ مت خرچ کرو تم ان لوگوں پر جو اللہ کے رسول کے پاس رہتے ہیں یہاں تک کہ وہ منتشر ہو جائے اور اللہ ہی کے لیے آسمانوں اور زمین کے خزانے ہیں. اور لیکن منافقین اس بات کو نہیں سمجھتے. کہتے ہیں کہ اگر ہم لوٹ گئے مدینہ تو ہم میں سے جو عزت والا ہوگا وہ ضرور بالضرور ذلیل کو نکال دے گا. اور اللہ ہی کے لیے عزت ہے اور اس کے رسول کے لیے اور ایمان والوں کے لیے. لیکن منافقین نہیں جانتے. اے ایمان والو، تمہیں تمہاری اولاد، تمہارے اموال اور تمہاری اولاد اللہ کے ذکر سے غافل نہ کر دے. اور جو غافل ہو جائے گا وہی نقصان اور ٹوٹا اٹھانے والوں میں سے ہوگا. اور خرچ کرو تم ان میں سے جو رزق تمہیں اللہ نے دیا ہے، اس سے پہلے کہ تم میں سے کسی کو موت آئے اور وہ کہنے لگے کہ میرے پروردگار کیوں نہ مجھے تھوڑی سی مہلت دے دی، پس میں صدقہ کرتا اور نیک لوگوں میں شامل ہو جاتا. اور ہرگز اللہ تعالیٰ کسی جان کو، کسی نفس کو ڈھیل نہیں دیتا جب کہ اس کا وقت مقررہ آ جائے. اور اللہ تعالیٰ پوری طرح باخبر ہے ان کاموں سے جو کچھ تم کرتے ہو. یہ سورہ منافقین کی چند آیات تھی جس پر سورت کی تکمیل ہوئی ہے. ترجمہ آپ نے سنا. پچھلے ہفتے ایمان والے اور منافقین کے تعلق سے تفصیل ذکر کی گئی تھی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے مدینہ منورہ پہنچتے، اس سے پہلے وہاں کے حالات ایسے تھے کہ قبیلے اوس و خزرج کے لوگ آپس میں، انہوں نے عبداللہ ابن ابی جو قبیلے خزرج کا سردار تھا اس کو پورے مدینے کا سردار بنانے کا معاملہ طے کر لیا تھا.
लेकिन इसका ऐलान होना बाकी था। उससे पहले हिजरत करके नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना पहुंच गए और आपके मदीना पहुंच जाने के बाद उसकी सरदारी खटाई में पड़ गई, जिसका उसका उसे बड़ी शिद्दत से मलाल था। और ये उसी उधेड़ बुन में लगा रहता था कि किस तरह मैं अपनी नाकामी का बदला इनसे लूं। अब जाहिर बात है सरदारी मिलने वाली थी, अब बजाय सरदारी के महरूमी उसके हिस्से में आई, तो इस बात का उसे जो कलक था, अफसोस था, वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके साथ हिजरत करके आने वालों से बहुत ज्यादा बुग्ज और अदावत रखता था। लेकिन मजबूरी थी जिसकी वजह से वो अपने आप को ईमान वाला कहता था, मुसलमानों के साथ रहता था, लेकिन मुनाफिकों वाला काम करता था। ये मुनाफिकीन का सरदार था, नाम अब्दुल्ला इब्ने उबई था। जिन आयात की अभी मैंने तिलावत की है उसमें पहली आयत कि यही वो लोग हैं जो कहते हैं कि तुम इन पर यानी अल्लाह के रसूल और उनके पास रहने वालों पर खर्च मत करो, तुम खर्च नहीं करोगे तो ये फिर मुंतशिर हो जाएंगे। इस आयत का शाने नुजूल ये है कि गजवे मुरैसी या गजवे बनू मुस्तलिक, दोनों गजवों में से कोई एक गजवे में जिहाद के लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा तशरीफ ले गए थे। उस सफर के अंदर एक अंसारी और एक मुहाजिर का झगड़ा हो गया किसी बात पर। जब दोनों का झगड़ा हुआ तो जमाने जाहिलियत का जो तौर तरीका था, मुनाफिक ने आवाज दी या लल अंसार, यानी अपनी मदद के लिए अंसार को आवाज दी। जब उसने आवाज दी तो मुहाजिर ने भी आवाज दी या लल मुहाजिरीन, क्या है मुहाजिरीन मेरी मदद के लिए आओ। ये बात अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंची तो आपने कहा, इससे मना किया और फरमाया कि कितनी बदबूदार बात है, जिस चीज से इस्लाम ने रोका था और जिस बात को इस्लाम ने आकर के खत्म कर दिया था, जिसे बिरादरी वाद आप कहो कि एक ने अपने लोगों को आवाज दी अपनी बिरादरी को या लल अंसार, दूसरे ने आवाज दी या लल मुहाजिरीन, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस्लाम ने आकर के ये बिरादरी वाद को खत्म कर दिया। मुसलमानों के आपस में इस तरह के जो फिरके बन रहे थे जात और बिरादियों को लेकर के, अलाका इलाके को लेकर के, जुबान को लेकर के, इस्लाम ने सबको खत्म कर दिया। अब फिर वही बात आ गई, आपने फरमाया कितनी बदबूदार बात है। आपने दोनों को बुलाया, समझाया, मामला रफा दफा किया। ये बात अब्दुल्ला इब्ने उबई तक पहुंची। जब अब्दुल्ला इब्ने उबई तक पहुंची तो अब्दुल्ला इब्ने उबई भी उस सफर में साथ में था। अब्दुल्ला इब्ने उबई तक पहुंची तो उसने कहा अंसार से, यानी उनके उसके मानने वाले जो लोग थे उनसे कहा कि लोग तुमने इनको ठिकाना दिया, तुमने इनको मदद की और हर तरह का ताउन किया, आज हमारी तरफ से ताउन मिलने के बाद हम ही पर ये गुर्राने लगे, हमसे ही झगड़ा करने लगे। अगर हमने इनको ठिकाना नहीं दिया होता और हमने इन पर अगर खर्च नहीं किया होता तो ये मदीने में टिक नहीं पाते, हमारी मदद के साथ यहां रुके हैं और हम पर गुर्रा रहे हैं। और उसी के साथ उसने ये बात कही कि अगर हम मदीना पहुंच गए तो मदीना पहुंच करके हम में से जो इज्जत वाले हैं वो जलीलों को मदीने से निकाल देंगे। और इस जुमले से उसकी मुराद ये थी कि वो खुद और उसके मानने वाले इज्जत वाले और नऊज़ बिल्ला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके मानने वाले मुहाजिरीन ये जलील हैं।
जब उसने ये बात कही, अज़ाहिर बात है उसके दिल में ईमान तो था नहीं, वो तो मुनाफिक था, बल्कि मुनाफिकों का सरदार था। तो उसके दिल की जो भड़ास थी और मुसलमानों के ताल्लुक से जो अदावत और नफरत थी, वो उसके मुंह से निकली। हजरत ज़ैद इब्ने अरकम रजी अल्लाह तआला अन्हु, उन्होंने ये बात सुन ली उसको कहते हुए। उसने जब ये बात कही तो ज़ैद इब्ने अरकम ने सुनी, और ज़ैद इब्ने अरकम सच्चे पक्के सहाबी थे, ये भी मुहाजिर थे, और इन्हीं का घर था दारे अरकम, इनके वालिद का घर था दारे अरकम, जो आज मस्जिद हराम की नई तामीर में आ चुका है। ये वो घर था जहां नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप पर ईमान लाने वाले लोग खामोशी के साथ जमा होते थे और दीन सीखा करते थे। और यही वो घर था कि हजरत उमर जब घर से हुजूर को कत्ल करने के इरादे से निकले थे, और फिर रास्ते में उनको किसी ने रोका और कहा कि हुजूर का मामला तो जाने दो, पहले अपने घर की खबर लो, तुम्हारे बहन और बहनों ही मुसलमान हो गए। तो वो वहां से बजाय दारे अरकम जाने के बहन बहनों के घर चले गए, और जाकर के किस्सा मुख्तसर ये कि बहन को भी मारा, बहनोई को भी मारा, लेकिन फिर अल्लाह ने ईमान देने का फैसला किया, हिदायत अता कर दी, ईमान ले आए, आकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों में गिर गए, दारे अरकम पर पहुंच करके ईमान लाए थे। बहन और बहनोई को मारने के बाद जब दोनों को खूना खून देखा तो बहन की मोहब्बत जागी, फिर वो कहने लगे कि मैं दरवाजे पर था तो मैंने कुछ आवाज सुनी थी पढ़ने की। क्या पढ़ रहे थे? तो बहन ने बताया कि हम लोग कुरान पाक पढ़ रहे थे। तो कहा कि मुझे बताओ, तो बहन ने तन्नूर के अंदर जो ठंडा था कुरान करीम के औराक डाल दिए थे डर की वजह से, वो निकाल करके दिए तो सूरह ताहा लिखी थी, और फिर हजरत उमर ने पढ़ना शुरू किया, ताहा मा अंजलना अलैकल कुरान लितश्का इल्ला तज़किरतन लिमन यख्शा, पढ़ते जा रहे थे, अल्लाह ईमान दिल में उतारता जा रहा था। कहने लगे कि मुझे भी हुजूर के पास ले चलो, मैं ईमान कबूल करना चाहता हूं। जब वहां दरवाजे पर पहुंचे तो दारे अरकम था जिसमें हुजूर और सहाबा छुप करके दीन सीखा करते थे। दरवाजे पे जाके दस्तक दी तो हजरते हमजा पहरा दे रहे थे अंदर से। उन्होंने दरवाजे की दराज से चीर में से झांक के देखा तो उमर खड़े थे, हाथ में नंगी तलवार थी, और हजरते उमर मक्के के बड़े भाई थे, दादागिरी में उनका नाम और सिक्का चलता था। तो हजरत हमजा घबरा गए, हुजूर से कहने लगे कि अल्लाह के रसूल मुसीबत आ गई। तो हुजूर ने पूछा क्या है, तो कहने लगे कि दरवाजे पर उमर खड़ा है और हाथ में नंगी तलवार है। तो हुजूर अल्लाह के नबी थे, और अल्लाह का नबी अल्लाह के अलावा किसी से नहीं डरता, अल्लाह को मानने वाले अल्लाह के अलावा किसी से नहीं डरते। हुजूर ने फरमाया दरवाजा खोल दो, नेक इरादे से आया होगा तो ठीक है, वरना उसी की तलवार से उसका सर उतार लिया जाएगा। हुजूर ने आगे बढ़कर के दरवाजा खोला तो हजरत उमर खड़े थे, हुजूर ने गिरेबान पकड़ लिया और झटका देकर के पूछा क्यों आए हो, तो कहने लगे कि ईमान कबूल करने के लिए आए। यही वो मौका था कि जब हजरत उमर की जुबान से उन लोगों ने जो हुजूर के साथ दारे अरकम में थे सुना कि ईमान लाने आए, ईमान कबूल करने आया हूं, उन्होंने अल्लाहु अकबर का नारा बुलंद किया। यही पहला नारा तकबीर था जो सहाबा ने हजरत उमर के ईमान लाने पर लगाया था। तो दारे अरकम पर हजरत उमर ने ईमान कबूल किया था। अब ज़ैद इब्ने अरकम रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अब्दुल्लाह इब्ने उबई को यह कहते हुए सुना
कि हम में जो इज्जत वाले हैं वो जिल्लत और जलील लोगों को मदीने से निकाल देंगे। हुजूर को जाकर के बताया कि अल्लाह के रसूल अब्दुल्लाह इब्ने उबई ऐसा कह रहा है। हुजूर ने अब्दुल्लाह इब्ने उबई को बुलाया। अब्दुल्लाह इब्ने उबई आया, उसने कसम खा करके कहा कि मैंने ऐसा कुछ भी नहीं कहा है कि ये पुरानी दुश्मनी की वजह से मेरे ऊपर इल्जाम लगा रहा है। अब जाहिर बात है, अब जैद इब्ने अरकम के पास गवाह नहीं थे और अब्दुल्लाह इब्ने उबई ने कसम खा ली तो हुजूर ने उसकी बात मान ली। जाहिर बात है, अल्लाह के नाम की कसम के साथ अगर कोई कहे तो चाहे वो झूठ कह रहा हो, लेकिन हमें अल्लाह के नाम के एहतराम में उस बात को मान लेना चाहिए। हुजूर ने मान लिया। अब लोग जैद इब्ने अरकम को ताना देने लगे कि कुछ भी आके बोल देता है, ऐसा है वैसा है, लोग तरह तरह की बात करने लगे। तो जैद इब्ने अरकम रजी अल्लाह तआला अन्हु को बहुत सदमा हुआ कि मैंने तो सच्ची बात कही थी लेकिन मेरे पास गवाह नहीं थे कि मैं अपनी बात साबित कर पाता। उसने आकर कसम खा ली, उसकी बात मान ली गई। तो उनको बड़ा इस बात का सदमा था। अल्लाह ताला ने सूरह मुनाफिकीन की आयत नाजिल की। जब ये आयत नाजिल हुई कि हुमुल्लज़ीना यकूलूना ला तुनफिकू, कि यही वो लोग हैं जो कहते हैं कि मत खर्च करो, आला मन इंदा रसूलिल्लाह, अल्लाह के रसूल के पास जो लोग रहते हैं उन पर खर्च मत करो, हत्ता यनफज़ू, यहां तक कि वो सब मुंतशिर हो जाए। जब तुम उनको ठिकाना नहीं दोगे, जब तुम उनको खाना नहीं दोगे, जब तुम उनकी मदद नहीं करोगे तो मजबूर होकर के ये सब इधर उधर चले जाएंगे। ये बात कुरान करीम की इस आयत में अल्लाह ने नाजिल की और अगली आयत में फरमाए यकूलूना, ये कहते हैं लय रजाना इलल मदीना, कि अगर हम मदीना की तरफ वापस लौट गए, लयुखरिजन्नल अअज्जु मिनहल अज़ल, हमें इज्जत वाला जलील को मदीने से निकाल देगा। जब ये आयत नाजिल हुई तो हुजूर ने जैद इब्ने अरकम को बुलाया और ये आयत सुनाई और कहा कि अल्लाह ने तुमको सच्चा साबित कर दिया कि तुमने जो बात सुनी थी आकर के मुझे बताई थी वही बात सही है। अल्लाह ने तुम्हारी ताईद में, तुम्हारी सदाकत में आयत नाजिल की। तो ये कहते थे कि मत खर्च करो तुम उन लोगों पर जो रसूलुल्लाह के पास रहते हैं यहां तक कि वो मुंतशिर हो जाएं। अल्लाह ने फरमाया वलिल्लाहि खज़ाइनुस समावाती वल अर्ज, ये बेवकूफ लोग क्या किसी पर खर्च करेंगे, अल्लाह ही के पास आसमानों जमीन के खजाने, अगर अल्लाह ने थोड़ा बहुत किसी को दे दिया है और अगर वो किसी पर खर्च करता है तो ये उसकी तौफीक से है कि दिया भी उसी ने है और खर्च करने की तौफीक भी उसने दी तो इसने खर्च किया, और अगर ऐसा नहीं है कि ये खर्च नहीं करेंगे तो अल्लाह अपने रसूल को और रसूल के मानने वालों को भूखा मार देगा, ऐसा तो नहीं है। अल्लाह ही के पास आसमानों और जमीन के खजाने हैं। वलाकिन्नल मुनाफिकीन ला यफ़क़हून, लेकिन मुनाफिकीन ये बात समझते नहीं है। कहते हैं कि अगर हम मदीना लौट गए तो हम में से इज्जत वाला जलील लोगों को मदीने से निकाल देगा, अपने आप को इज्जत वाला, अपने मानने वालों को इज्जत वाला, और नऊज़ु बिल्लाह हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा किराम को उसने जलील कहा था। अल्लाह पाक फरमाते हैं वलिल्लाहिल इज्जतु वलिरसूलिहि वलिल मुमिनीन, सुन लो, जाती और असली इज्जत का मालिक तो अल्लाह है और फिर अल्लाह जिसे चाहता है उसे इज्जत देता है। उसने अपने रसूलों को इज्जत दी, ईमान वालों को उसने इज्जत दी, और जाती और असली इज्जत का मालिक तो अल्लाह है। कौन दुनिया में किसी को इज्जत और जिल्लत देगा? अल्लाह ने इज्जत और जिल्लत अपने पास रखी। अगर इंसानों के हाथ में होती तो हम में से कोई भी इज्जत वाला नहीं रहता। हम सब एक दूसरे की टांग खींचते रहते हैं, हम सब एक दूसरे को जलील कर देते, सभी बेइज्जत हो जाते, लेकिन ऐसा नहीं है। अल्लाह ने जिंदगी और मौत अपने पास रखी, अमीरी और गरीबी अपने पास रखी,
बीमारी और तंदुरुस्ती अपने पास रखी, इज्जत और जिल्लत अपने पास रखी, इसमें इंसानों का कोई दखल नहीं। तो अल्लाह ही के लिए इज्जत है और उसके रसूल के लिए और ईमान वालों के लिए, लेकिन ये मुनाफिकीन जानते नहीं। इन दो आयतों की तफसीर हुई। आगे अल्लाह पाक ईमान वालों को कह फरमा नसीहत कर रहा है कि लातुल हुकुम अमवालुकुम वला औलादुकुम अन जिक्रिल्लाह, क्या ईमान वालों तुमको तुम्हारे माल तुम्हारी औलाद अल्लाह की याद से गाफिल ना कर दे जैसे ये लोग गाफिल हो गए। ये मुनाफिकीन जिस तरह गाफिल हो गए, तुम भी माल और औलाद के चक्कर में पड़ के गाफिल मत हो जाना। माल और औलाद वही अच्छी है जो अल्लाह की याद से लगा करके रखे। वो माल और वो औलाद जो अल्लाह की याद से गाफिल कर दे वो आदमी के लिए अच्छी नहीं है। जाहिर बात है अल्लाह की याद से गाफिल हो गए तो माल होने के बावजूद आदमी चैन और सुकून नहीं पाता। आखिरत की तबाही और बर्बादी तो है ही, लेकिन दुनिया में भी माल होने के बावजूद जरूरतें पूरी नहीं होती, माल होने के बावजूद चैन और सुकून नहीं मिलता, माल होने के बावजूद अच्छी नींद नहीं आती, माल होने के बावजूद काम बनते नहीं है। करने वाली जात अल्लाह की है, इसलिए वही माल और औलाद अच्छी है जो अल्लाह की याद से लगा करके रखे। यानी दीनदारी के साथ अल्लाह की इताअत के साथ जो माल और औलाद मिले वो अच्छी, और अल्लाह की याद से गाफिल हो करके बेराह रवि और नाफरमानी में मुब्तला है और फिर माल और औलाद मिली है तो वो अच्छी नहीं है। وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ فَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ, और जो अल्लाह की याद से गाफिल हो जाएगा वही नुकसान और खसारा उठाने वाला है। अल्लाह ने हुक्म दिया وَأَنْفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ, जो कुछ हमने तुम्हें दिया है उसमें से खर्च करो अल्लाह के रास्ते में, बेवाओं पर, यतीमों पर, मिस्कीनों पर, खैर के रास्ते में, अल्लाह के रास्ते में खर्च करो। मिन कबल अय्यातिया अहदकुमुल मौत, इससे पहले के मौत आ जाए। आज सब कुछ है लेकिन जब आदमी देखता है कि अब मरने का वक्त आ गया, फिर वो अल्लाह से मोहलत मांगता है कि अल्लाह थोड़ी सी मोहलत दे दे तो मैं मस्जिद बनवाऊंगा, यतीम खाना बनवाऊंगा, हज करवाऊंगा, मदरसे बनवाऊंगा, कुरान करीम बांटूंगा। अब नेकी के काम करने की तरफ मुतवज्जे हुआ, लेकिन कब? जब मौत सर पर आ गई। कहेगा कि रब्बी लौला अखरतनी इला अजलिन करीब, ऐ मेरे परवरदिगार मुझको थोड़ी सी मोहलत दे दे, थोड़ी सी मोहलत दे दे तो मैं सदका करूं, फअसद्दक, मैं सदका करूं, वह अकुम मिन सालिहीन, और खर्चा करके नेक लोगों में शामिल हो जाऊं। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास फरमाते हैं कि ये मौत के वक्त की बात नहीं है, ये कल मैदान महशर में जब अल्लाह की बारगाह में मरने के बाद पेशी होगी हिसाबो किताब के लिए, तो ये गुजारिश करेगा कि अल्लाह मुझे दुनिया में वापस भेज दे, थोड़ी देर के लिए मैं तेरे रास्ते में खर्च करके आऊंगा और नेकी करके नेक लोगों में शामिल होकर के आऊंगा। अब जाहिर बात है अल्लाह किसी को मोहलत इस वक्त नहीं देगा। आज हम सबको मोहलत है, लेकिन जब मौत आ जाएगी और रूह यहां अटकी होगी, फिर हम कहेंगे, मलकल मौत सर पर सवार होंगे और हम बोलेंगे कि अल्लाह 5 मिनट का और मौका दे दे, 5 मिनट का। अल्लाह पाक फरमाते हैं वलयुअख्खिरल्लाहु नफ्सन इज़ा जाअ अजलुहा, हरगिज हरगिज अल्लाह ताला किसी को मोहलत नहीं देगा इस वक्त जब उसकी मौत आ गई। अल्लाह इस वक्त मोहलत नहीं देगा, जिसे सकरात की कैफियत कहते हैं, सकरात, गमरात, करीबुल मर्ग, मौत सर पर आ गई, इस वक्त किसी को मोहलत नहीं मिलती। और इस वक्त का ईमान लाना भी मोतबर नहीं है,
जब उसने देख लिया कि अब ये रूह कब्ज करने वाले फरिश्ते आए, कहेगा अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, मुतबर नहीं, काफिर था, मुशरिक था, इस वक्त वो कलिमा और तौहीद का कायल हो रहा है तो उसकी मानी नहीं जाएगी। हाँ, पहले से वो कलमा गो था जैसे हम है, और मौत के वक्त हम कहें ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, तो ये ईमान पर मौत है। लेकिन मुशरिक और काफिर मौत के वक्त ईमान लाए तो उसका ईमान मोतबर नहीं है। जैसे फिरौन हजरत मूसा और बनी इसराइल के ताकुब में फौज लेकर के निकला था, और जब बीच दरिया में पहुंचा और जब पानी मिला, ये डूबने लगा, हजरत जिब्रील आए, उसका पैर पकड़ करके, वो तैरने की कोशिश कर रहा था, उसका पैर पकड़ करके अंदर खींचे, तो वो कहने लगा कि आमंतु बिरब्बे हारून व मूसा, कि मैं हारून और मूसा के परवरदिगार पर ईमान लाया। अल्लाह पाक फरमाते आल आन, अब ईमान लाता है, अब ईमान का एतबार नहीं है, मौत आ गई सर पर, अब ईमान का एतबार नहीं। इसलिए फरमाया कि जब आदमी मौत का वक्त आ गया और फिर वो कहे कि लौला अखरतनी इला अजलिन करीब, ऐ मेरे परवरदिगार मुझे थोड़ी सी मोहलत दे देता, थोड़ा सा मौका दे देता, तो मैं सदका करता, वाकुम मिन सालिहीन, और नेक लोगों में शामिल हो जाता। अल्लाह पाक फरमाते हैं हरगिज हरगिज किसी को इस वक्त जब उसकी मौत आ गई है तो मौका नहीं दिया जाएगा। वल्लाहु खबीरुम बिमा तअमलून, और अल्लाह ताला पूरी तरह बाखबर है जो कुछ तुम करते हो, या तुम में जो जज्बा है वो सच्चा है या नहीं। अब जो आदमी सारी जिंदगी में खर्चा नहीं किया, अब मौत के वक्त बोलता है कि मुझको मौका दो, मैं खर्च करूंगा, अल्लाह जानता है कि इसको मौका दे देंगे क्या, पूरी जिंदगी और दे देंगे तो भी नहीं खर्चा करेगा, इसकी तबीयत में बुख्ल है, माल की मोहब्बत है, अल्लाह के रास्ते में खर्च करने का जज्बा नहीं है, इसलिए अल्लाह ताला मौका नहीं देंगे। सूरह मुनाफिकून मुकम्मल हुई, नमाज में इमाम के पीछे जोर से आमीन बोलना कैसा है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आमीन बोलना और नहीं बोलना दोनों साबित है। हम में चार इमाम हैं अहले सुन्नत वल जमात में, इमाम आजम अबू हनीफा, इमाम मालिक, इमाम अहमद इब्ने हम्बल और इमाम शाफई रहमतुल्लाह अलैह। तो इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के यहाँ आमीन सिर्रन कहेंगे, खामोशी से, जैसे हम लोग कहते हैं। इमाम शाफी, इमाम अहमद इब्ने हम्बल रहमतुल्लाह अलैह के यहाँ आमीन आवाज के साथ कहेंगे। तो ये कोई ऐसा मसला नहीं है जिसे उन्वान बनाया जाए, जो जिस इमाम को मानता है उसकी इत्तेबा और पैरवी करें। मेरे अंदर कम हिम्मती और डर है, और मेरा दिल कांपने लगता है, ख्यालात भी बहुत आते हैं, मेरा दिमाग भी नहीं चलता, कोई वजीफा बनाए बताइए। अल्लाह से दुआ करें और अल्लाह के फैसले और तकदीर पर राजी रहें। जब दिल में ये बात जम जाएगी कि होगा वही जो अल्लाह का फैसला है, तो फिर किसी चीज से डर नहीं लगेगा, फिर किसी चीज से डर नहीं लगेगा। ये ईमान की कमजोरी की बात है। आप ये इत्मीनान रखें कि इस कायनात में होता वही है जो अल्लाह पाक करते हैं, इसलिए डर और खौफ निकाल दें, अल्लाह से दुआ करते रहें। हमारी मस्जिद के इमाम साहब रुकू से उठते वक्त और सजदे से उठते वक्त दोनों हाथों से कुर्ता सही करते हैं, क्या नमाज फासिद हो जाएगी? ये अमल कलील है, इससे नमाज फासिद नहीं होती। अक्सर लोगों की आदत होती है कि रुकू से उठते हैं तो कुर्ता सीधा करते हैं। अब जाहिर बात है, बाज लोगों की शर्ट ऐसी होती है कि वो पेंदे तक आती नहीं है, तो वो खड़े होते हैं और पीछे से उसको खींचते हैं ऐसे नीचे, अब वो छोटी है कहां से नीचे जाएगी,
और जिनकी कमीज बड़ी होती है या कुर्ता होता है उनकी भी आदत होती है इस तरह कपड़ा सीधा करने की, इससे बचना चाहिए। ये अमल कलील है, इससे नमाज फासिद नहीं होती। नमाज पढ़ते हुए अगर अमल कसीर किया जाए तो नमाज फासिद होगी। अमल कलील और अमल कसीर किसको कहेंगे? उलमा फरमाते हैं, फुकहा ने इसकी तायीन की है कि अमल कलील वो अमल है कि नमाज पढ़ने वाला अगर वो करे तो कोई दूसरा आदमी देखकर ये ना समझे कि ये नमाज के बाहर है, तो वो अमल कलील है। ऐसे हम में से कोई आदमी कपड़ा ऐसे सीधा करने को नहीं समझता कि ये आदमी नमाज में नहीं है, बल्कि सब समझते हैं कि ये नमाज में है और ऐसा कर रहा है तो ये अमल कलील है। लेकिन अगर उसने ऐसा कोई काम किया जिसको देखकर कोई समझे कि ये नमाज में नहीं है तो वो अमल कसीर है। कि जैसे बटन के पास खड़ा था, अब उसको गर्मी लगी तो ऐसे देखा और ऐसे बटन चालू किया, तो जाहिर बात है जो भी देखेगा क्या समझेगा, वो समझेगा कि ये नमाज में नहीं है। नमाज में होता तो बटन नहीं दबाता कि दबाता, तो ये अमल कसीर है। देखने वाला जिसको कम समझे वो कम, जिसको ज्यादा समझे वो ज्यादा। अगर किसी शख्स को बहुत जरूरी काम है तो वो शख्स जल्दी में किस तरह इस्तिखारा करे, कोई दुआ बताए। एक दुआ है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनकूल है कि कोई काम आ गया सामने, अब रात होगी इस्तिखारा करेंगे इतना मौका नहीं है, तो वो दुआ करे अल्लाहुम्मा खिर ली वख्तर ली, अल्लाहुम्मा खिर ली वख्तर ली, बार बार पढ़े कि अल्लाह मेरे लिए खैर मुकद्दर फरमा दे और मेरे लिए जो भला हो वो मुझे अता करने का फैसला करे। बार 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 पढ़ते रहे तो अल्लाह पाक दिल में बात डाल देंगे कि क्या करना है और क्या नहीं करना है। इल्मुल हिसाब में जीरो को किसी भी आदत से जर्ब देने पर जवाब जीरो ही आता है। अगर कोई शख्स बीवी को इस तरह तलाक दे तो तलाक होगा, मैं हिसाब किताब वाला आदमी नहीं, मालूम है। इल्म रियाजी जो लोग पढ़ते पढ़ाते हैं आप उनसे सवाल करें, मैं इतना जानता हूं कि अगर उसने तलाक का लफ्ज बीवी के लिए इस्तेमाल किया तो तलाक वाके हो जाएगी। फिर वो जीरो लगाए, इधर लगाए कि इधर लगाए, तलाक तो तलाक। बाजार में तेजी होने की वजह से बाहर भीम देने वाले एक डोरी पर 100 से 200 ग्राम तक बाना ज्यादा देते हैं ताकि चलाने वाला भागे ना। अब ये बड़े हुए बाने का चलाने वाला क्या करे? मैंने पीछे भी ये बात बताई थी कि जो बाना दिया जाता है अगर घटने पर भीम देने वाला पैसा काटता है तो बच जाने पर उसको वापस देना जरूरी नहीं, समझ रहे हो? हिसाब किताब होता है, हिसाब किताब करके आदमी देता है कि इतना किलो इतना ग्राम एक डोरी पर लगेगा। अब अगर उसमें बाना घट गया तो सेठ अगर जितना घटा है उतना पैसा मजदूरी में से काट लेता है तो बाना बच जाने की सूरत में उसको वापस करना जरूरी नहीं। जैद पेंशन याफ्ता मुदर्रिस है, उसने अपने 2 लड़कों और 3 लड़कियों को तालीम दिलाई। एक लड़का और एक लड़की को खतीर रकम देकर सर्विस पर लगाया है। बड़े लड़के को सर्विस पर लगाने के वक्त रुपया नहीं था, अब उसको धंधे के लिए खतीर रकम दे सकता है क्या? मालिक है, उसने अगर बच्चों की तालीम पर लगाया है तो बेटे को कारोबार करने के लिए भी दे सकता है। सवाल ये नहीं है, असल सवाल ये है कि अब अगर जिन बच्चों को पढ़ाया और सर्विस पर लगाने के लिए डोनेशन दिया, अब वो लोग कमाएंगे तो कमाई किसकी? असल सवाल ये है। मसला ये है कि जब ये
तालीम दिला रहा था और खर्चा कर रहा था, तो उस वक्त बेटे के साथ बेटी के साथ कोई मुआहदा था, कोई एग्रीमेंट था कि मैं इतना इतना खर्चा कर रहा हूं, तुझको नौकरी पर लगा रहा हूं, इतना डोनेशन रिश्वत दे रहा हूं, तू नौकरी पर लग जाएगा तो मेरी पूरी रकम तुझको वापस करनी होगी, ऐसा अगर कोई मुआहदा किया है तो उससे ये पैसा वापस ले सकता है, और अगर ऐसा कोई मुआहदा नहीं किया तो ये बात बाप की तरफ से तबर्रो और एहसान है, और वो मेहनत करके पढ़ा करके नौकरी करके जो तनख्वाह पाएगा वो लड़के और लड़की की रहेगी, बाप की नहीं रहेगी। और बाप बड़े बेटे को कारोबार करने के लिए पैसा दे रहा है, अगर ये कह के दे रहा है कि ये पैसा मैं तुझको दे दिया हूं तू कारोबार कर, तो जो पैसा दिया है वो भी बेटे का और बेटा जो कमाएगा वो भी बेटे का। और अगर बाप ने ऐसा कोई मुआहदा नहीं किया, सिर्फ पैसा दिया कि कारोबार कर, तब वो जो कारोबार करेगा जो पैसा बाप ने दिया है वो भी बाप का, और उस पर जो इजाफा होगा कमाई होगी वो भी बाप की। इसलिए शरीयत ने हुक्म दिया है कि इन जैसे मामलात के अंदर मुआहदा कर लेना चाहिए, बात साफ कर लेनी चाहिए, बात साफ कर लेनी चाहिए ताकि कल झगड़ा ना रहे। दर्श कुरान का आगाज किस सन में हुआ मुझको भी याद नहीं है। वित्र की नमाज पहले पढ़ेंगे या नफल? नफल नमाज आगे पीछे पढ़ सकते हैं, लेकिन वित्र की नमाज फर्ज नमाज के बाद पढ़ेंगे। अगर नफल में तहज्जुद की नियत करना हो तो ईशा की नमाज के बाद अगर तहज्जुद की नियत से नफल नमाज पढ़ी गई तो तहज्जुद का सवाब मिलेगा। तहज्जुद के लिए बेहतर वक्त रात का आखिरी छठा हिस्सा है, कोई उससे पहले भी पढ़ना चाहे, सोने से पहले दो चार रकात तहज्जुद पढ़ना चाहे तो पढ़ सकता है, सवाब मिलेगा। जो हिफ्ज का तालिब इल्मी के जमाने में उससे गुनाह हुए और सबक वगैरह भी याद होता रहा, लेकिन जब वो फारिग हो गया तो उस गुनाह की नौसत से वो कुरान भूल जाएगा, वाजे तौर पर रहबरी करे ऐसा नहीं है। गुनाह करने से गुनाह की सजा मिलेगी, लेकिन गुनाह करने से कुरान पाक भूल जाएगा ऐसा कहीं मिलता नहीं है। कुरान करीम याद करे, मेहनत करता रहे, ख्याल रखता रहे तो याद रहेगा। नमाज में अमल कसीर या अमल कलील से क्या मुराद है? ख्वाब में सफेद लिबास में मुर्दा देखे तो क्या ताबीर होगी? सफेद लिबास में किसी मरहूम को देखना, किसी मैयत को देखना उसके अच्छे होने की अलामत है। बाज लोगों ने कहा कि उसके जन्नती होने की अलामत है। रोड वगैरह पर मैयत आए तो हम सवारी पर हो तो क्या करें? अगर हमारी वजह से जाने आने वालों को तकलीफ हो रही है तो रास्ता बदल दें, और अगर ऐसी रास्ता ना हो तो थोड़ा सा रुक जाएं, और अगर आने जाने का रास्ता हो तो आ जा सकते हैं। उम्रे का तवाफ और सही करने के बाद सर मुंडाने के बाद एहराम की चादरों में नफल तवाफ कर सकते हैं क्या? कर सकते हैं। हमने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा नहीं तो फिर ख्वाब में नजर आएंगे तो कैसे समझ में आएगा कि हुजूर हैं? ख्वाब में बता दिया जाएगा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद कहेंगे या कोई और कहेगा कि ये अल्लाह के नबी है। शैतान हुजूर की शक्ल बना करके नहीं आ सकता। शरीयत में जहेज का लेन देन जायज है, यह भी कोई पूछने वाली बात है? हुजूर की सुन्नत नहीं है, हुजूर की सुन्नत नहीं है जहेज देना, लेकिन अगर कोई शख्स अपनी बेटी को देना चाहे और दामाद या दामाद के घर वालों की तरफ से मुतालबा नहीं है तो यह जायज है देना। और अगर घर घर मैंने लड़के और लड़के वालों की तरफ से अगर डिमांड हो कि बंगला देना, कार देना,
10 लाख रुपया देना ऐसा डिमांड हो तो फिर वो लेना जायज नहीं है। देने वाला तो मजबूर होता है देने पर, बेटी की शादी कर रहा है क्या करेगा। बास शादियों में जहेज नहीं लिया जाता, फिर भी बेटी वाला जबरदस्ती घर पर ला करके देता है, ले सकते हैं। वो अपनी बेटी को दे रहा है, आपको नहीं दे रहा है, वो अपनी बेटी को दे रहा है। क्या जो ज्यादा बीमार रहते हैं तो उनके गुनाह माफ होते हैं? हाँ माफ होते हैं। किसी ईमान वाले को अगर कांटा भी चुभता है तो अल्लाह पाक उस पर भी उसके गुनाहों को माफ करते हैं। हजरत खजर को आबे हयात किस तरह नसीब हुआ, वाकया बताओ। हजरत खजर को आबे हयात मिला, यही बात सही नहीं है, कहीं नहीं मिलता कि उनको आबे हयात मिला और उन्होंने पिया, ऐसा कहीं भी नहीं। जवाल तुलू आफ्ताब और जवाल गुरूब आफ्ताब के वक्त नमाज पढ़ना क्यों मना है? जो लोग सूरज की परस्तिश और पूजा करते हैं, ये वक्त तो उनकी इबादत का है। उस वक्त हम इबादत करेंगे तो उनको ये लगेगा कि हमारी तरह भी यही है सूरज की पूजा करने वाले, इसलिए मना है। और रिवायतों में यह आता है कि जब सूरज तुलू होता है तो उस वक्त शैतान वहां पर मौजूद होता है, उस वक्त इबादत की जाए तो शैतान समझता है कि मेरी इबादत कर रहे हैं, इसलिए मना किया गया। भगवा जाफरान कलर की लुंगी पहनने से कई लोग एतराज करते हैं, क्या पहन सकते हैं क्या? हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह कलर पसंद था, समझ रहे हो? हमारे यहां भी हरे कलर की अहमियत नहीं है। 700 हिजरी यानी 700 साल गुजर जाने के बाद गुंबदे खजरा को हरा कलर दिया गया, वरना पहले उस पर सफेद कलर होता था। अब 700 साल के बाद हरा कलर दिया गया, वहां से हरा कलर चला और अब मुसलमान ये समझते हैं कि हरा कलर हमारा है, और हिंदू लोग भी यही समझते हैं कि हरा कलर किसका है, मुसलमानों का है। और जाफरानी कलर जो हुजूर को पसंद था, उस कलर को मुसलमान ये समझने लगे कि ये हिंदुओं का कलर है, और हिंदुओं की किसी किताब में नहीं है कि जाफरानी कलर उनका मजहबी कलर है, कहीं नहीं है। मगर वो लोग पहनने लग गए तो वो लोग समझने लगे कि ये कलर हिंदू हो गया और हरा कलर मुसलमान हो गया, जबकि दोनों बात गलत है। हुजूर आपको सफेद कलर सबसे ज्यादा पसंद था, आपने और कलर भी पसंद किए, आपने काला साफा भी बांधा है, जाफरानी कलर भी आपको पसंद था, लेकिन तरजीह आपने सफेद कपड़ों को दी, सफेद कलर को दी। थूक लगाकर कुरान पाक का वरक पलटाना कैसा है? थूक पाक होता है या नहीं? थूक पाक है, आदत होती है सर। अब वो जब ऐसे करके हाथ लगाते हैं तो उतना कागज गीला होकर मुतासिर हो जाता है, इसीलिए आप देखोगे औराक जो किनारे होते हैं वो गलने लगते हैं। थूक पाक है, लगा सकते हैं ऐसे हाथ में लगा करके औराक पलटने के लिए। वुजू बनाने के बाद चेहरे पर क्रीम वगैरह लगाना कैसा है? क्या इससे वुजू टूट जाएगा? क्रीम अगर पाक चीजों पर मुश्तमिल है यानी पाक चीजों के साथ बनी है तो उससे वुजू नहीं टूटेगा, लेकिन कुछ चीजें ऐसी होती हैं जिसमें चर्बी शामिल होती है, और अगर सुअर की चर्बी है तो वो नापाकी चेहरे पर या हाथ पर लग गई, वुजू नहीं टूटेगा लेकिन उतना हिस्सा नापाक हो जाएगा। मुसलमानों के पहले खलीफा कौन थे और खलीफा किसे कहते हैं? मुसलमानों के पहले खलीफा हजरत अबू बकर सिद्दीक थे, और खलीफा का मतलब ये होता है जिम्मेदार। कुरान करीम में अल्लाह पाक ने इंसानों को खिलाफत अता की, खलीफा बनाया, तमाम मखलूकात पर बरतरी और फजीलत बख्शी।
पहली रकात में जैद ने जैसे ही नीयत बांधी सना पढ़ने ही जा रहा था कि इमाम साहब रुकू में चले गए और जैद बगैर सना पढ़े इमाम के साथ रुकू में चला गया और पूरी नमाज पढ़कर सलाम फिर लिया। तब सना कब पढ़ना चाहिए? क्या सना बगैर सना पढ़े नमाज हो जाएगी? सना पढ़ना नमाज में इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के यहाँ सुन्नत है। हमको अगर मौका नहीं मिला, हम आए इमाम साहब किरात कर रहे थे, चाहे किरात आवाज के साथ कर रहे हो जहरी या बगैर आवाज के जैसे जुहर असर में होता है सिर्री, तो अब इमाम के पीछे कुछ नहीं पढ़ेंगे। हम लोग आए और आकर शामिल हुए तो जाहिर बात है इमाम किरात कर रहा है, हमें सना नहीं पढ़ना है, खामोश खड़े रहना है। इमाम रुकू में जाएगा, उसके साथ रुकू में चले जाएंगे। सना अगर नहीं पढ़े तो भी नमाज हो जाएगी। घर में लाल चूटियां बहुत निकल रही हैं और घरों में कसरत से चूटियों का निकलना कैसा है? कुछ वजीफा बताएं जिससे चूटियां निकलना बंद हो जाए, हम बहुत परेशान हो गए हैं। इसके लिए वो कुरान करीम में हजरत सुलेमान अली सलातो वसलाम का वाकया है सूरह सबा में, कि वो जा रहे थे तो एक चूंटी ने, जो चूंटियों की मलिका थी, उसने जो है बकिया चूंटियों से कहा था, या अय्यतुहन नमनुदखुलु, क्या चूंटियों अपने अपने सुराख में दाखिल हो जाओ, कहीं ऐसा ना हो कि सुलेमान और उसका लश्कर तुम्हें राउंड डाले। तो ये जो आयत है, इस आयत को पढ़ना, बाज लोगों ने बताया है कि तजुर्बा ये है कि इस आयत को 11 मरतबा पढ़ करके दम करें तो चूटियां भाग जाती, फूंक मारे तो चूटियां भाग जाती है। मस्जिद के इमाम मुअज्जिम और खादिम हजरात का मुआवजा बढ़ाने के लिए चंदा करना या उसी मस्जिद की रसीद बनवाना दुरुस्त रहेगा? यकीनन दुरुस्त रहेगा। आप जिम्मेदारों से बात करें कि इमाम मुअज्जिन खादिम का आप उनकी तनख्वाह मुशाहरा बढ़ाएं, चंदा हम देंगे, ऐसा बोल करके करें। आप अगर बगैर बोले रसीद बनवाओगे तो वो लोग बढ़ाएंगे नहीं, वो तो बैंक बैलेंस बढ़ाएंगे। इमाम मुअज्जिन और खादिम को अच्छा मुशाहरा देना चाहिए, अच्छा मुशाहरा देना चाहिए। और हमारे यहां इस बात की कमी है, जो लोग ट्रस्टी बन जाते हैं वो लोग जो है तनख्वाह बढ़ाते ही नहीं, उनको बार बार बोलना पड़ता है बढ़ाओ बढ़ाओ बढ़ाओ, पुरता नहीं है तब थोड़ा सा बढ़ाते हैं, हालांकि तनख्वाह अच्छी देनी चाहिए। आजकल मशरूब चीजों पर कूलिंग चार्ज लेना आम होता जा रहा है, जबकि एमआरपी से ज्यादा पैसा लेना कानूनन जुर्म है, दुकानदार का ये कूलिंग चार्ज लेना कैसा है? अगर आपको मंजूर है तो आप ले सकते हो, वरना जो कूलिंग चार्ज नहीं लेता वहां जाकर के आप माल खरीदो। और मेरे ख्याल से ऐसा नहीं होता, एमआरपी जो होती है उतना ही पैसा लिया जाता है। आप नॉर्मल पानी की बोतल लो तो उतने की, और ठंडे पानी की बोतल लो तो भी उतने की मिलती है। क्या नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी कब्र में हयात है और अपने दुनियावी जिस्म अथहर के साथ? ये मसला हयात नबी का मसला मुख्तलफ ही है। ये बात अपनी जगह कि अल्लाह ताला ने अंबिया किराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम और शुहादा के और अपने वलियों के जिस्म को मिट्टी पर हराम कर दिया है। जब उनको दफन किया जाता है तो बसा औकात ये चीज सामने आती है कि 10 साल हो गए, 20 साल हो गए, जैसा दफन किया था वैसा ही जिस्म रहता है, मिट्टी उसे खाती नहीं और जिस्म सड़ता गलता नहीं। तो अंबिया किराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम के जिस्मों को अल्लाह ने मिट्टी पर हराम कर दिया है, लेकिन अंबिया किराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम अपनी कब्रों में अपने जसद खाकी के साथ हमारी तरह जिंदा है या नहीं है, ये एक इख्तलाफी मसला है। कुछ लोग कहते हैं जिंदा हैं, कुछ लोग कहते हैं कि नहीं।
बच्चा पैदा होने पर जो अजान दी जाती है तो क्या उसका जवाब देना पड़ेगा? इसका जवाब नहीं है। नमाज के लिए जो अजान दी जाती है उसका जवाब देना चाहिए। वुजू टूट गया हो और कुरानी आयतों की तिलावत कर रहे हैं तो क्या गुनाह होगा? जुबानी कुरान पाक पढ़ते हुए अगर वुजू टूट गया तो हम तिलावत कर सकते हैं। कुरान पाक को छूने के लिए वुजू जरूरी है, जुबानी पढ़ने के लिए वुजू जरूरी नहीं है। जैद जब स्कूल में अच्छा रिजल्ट लाता है तो उसके अब्बू उसे इनाम देते हैं और बहुत खुश होते हैं, मगर जब वो मदरसे में अच्छा रिजल्ट लाता है तो कुछ नहीं कहते। ये तो आखिरत पर ईमान की कमजोरी की बात है कि दुनियावी तरक्की पर बाप खुश हो रहा है और उखरवी और दीनी तरक्की पर अल्लाह बाप को खुशी नहीं हो रही है, तो जाहिर बात है कि आखिरत उसके नजदीक अहमियत नहीं रखती। गोदरेज कंपनी या इससे मुत्तसिल दूसरी कंपनियों के मुख्तलिफ किस्म के कलर बालों में लगाना कैसा है? इससे नमाज होगी या नहीं? बालों को कलर करना खिजाब कहलाता है। खिजाब कोई अलग से चीज नहीं है। खिजाब अरबी जुबान का लफ्ज है जिसका मतलब है बालों को रंग देना। कौन सा रंग देना चाहिए और कौन सा रंग नहीं देना चाहिए इसमें हुजूर ने वजाहत की। काले रंग का इस्तेमाल करना जिससे बाल काला हो जाए जैसा आम तौर पर काला होता है तो इसे मकरूह करार दिया गया। काले के अलावा ब्राउन कलर हो, लाइट ब्राउन हो, डार्क ब्राउन हो, मीडियम ब्राउन हो, या लाल हो, या अभी कुछ लोग पीला कर लेते हैं, कुछ लोग भूरा कर लेते हैं, ये सारे कलर कर सकते हैं। लेकिन देखा ये जाएगा कि बालों पर कलर होता है या बालों पर कोटिंग होती है। अगर बालों पर सिर्फ कलर होता है तो वो कलर कर सकते हैं, और अगर बालों पर कोटिंग होती है कि बाल मोटा हो जाता है और ऐसे बाल तोड़ो तो अंदर से बाल सफेद दिखता है तो इससे वुजू नहीं होगा, गुसल नहीं होगा। नमाज जुहर की चार सुन्नत फर्ज की जमात से पहले ना पढ़ सकें तो क्या नमाज के बाद पढ़ सकते हैं? पढ़ सकते हैं, लेकिन सुन्नतों की कजा नहीं है। जुहर की फर्ज से पहले जो चार सुन्नत है, आप आए मस्जिद में, जमात खड़ी हो गई, सुन्नत पढ़ने का मौका नहीं मिला, आप फर्ज पढ़ लें। फर्ज पढ़ लेने के बाद दो रकात सुन्नत और है तो पहले वो दो रकात सुन्नत पढ़ेंगे और पहले वाली जो सुन्नत है उसको दो रकात सुन्नत के बाद पढ़ेंगे तो नफल का सवाब मिलेगा, सुन्नत का सवाब नहीं मिलेगा। फर्ज के बाद पहली अगर चार सुन्नत आपने पढ़ी तो जाहिर बात है एक सुन्नत की तो जगह खत्म हो गई थी, दूसरी सुन्नत की जो जगह है उसको मत खत्म करो, पहले बाद वाली दो सुन्नत पढ़ो, फिर वो चार रकात जो फर्ज से पहले थी वो पढ़ो, नफल का सवाब मिलेगा। मस्जिद में कोई शख्स तिलावत कुरान कर रहा हो उस वक्त नया आने वाला कोई शख्स बुलंद आवाज से सलाम करे तो क्या करना चाहिए? जवाब देना जरूरी नहीं है। अगर किसी ने सलाम किया तो जवाब देना वाजिब है, लेकिन आदमी कोई नमाज पढ़ रहा है उसके जिम्मे वाजिब नहीं है, कोई कुरान करीम की तिलावत कर रहा है उसके जिम्मे वाजिब नहीं है, कोई दुआ या जिक्र में मशगूल है तो उसके जिम्मे वाजिब नहीं है, और ऐसी जगहों पर जोर से सलाम नहीं करना चाहिए। आप आओ, आहिस्ता से सलाम कर लो, फरिश्ते सुनेंगे वो तुम्हें जवाब दे देंगे, जिन बाबा होंगे वो सुनेंगे तो वो जवाब दे देंगे, वो भी होते हैं, वो भी जवाब देते हैं, हम लोग सुन नहीं पाते, कभी कभी सुन भी लेते हैं, लोग इधर उधर देखने लगते कि कहां से आवाज आई। 6 रजब को हजरत ख्वाजा गरीब नवाज चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह के उर्स के मौके पर
ख्वाजा की छट्टी के नाम से खाना खिलाया जाता है। कुछ इलाकों में बड़ी धूमधाम से ये छट्टी मनाई जाती है, इसका खाना खिलाना और खाना कैसा है। गैरुल्ला के नाम पर जो खाना कर दिया जाए, वमा उहिल्ला लिगैरिल्ला, कुरान करीम की आयत है, मेरी बात नहीं। कुरान करीम में हुर्रिमत अलैकुमुल मैततु वद्दमु वलहमुल खिंजीर वमा उहिल्ला बिही लिगैरिल्ला, कि तुम पर हराम कर दी गई है मुर्दार चीजें, खून, खिंजीर का गोश्त, और वो चीज जो गैरुल्ला के नाम कर दी जाए। इसलिए जो चीज गैरुल्ला के नाम कर दी गई हो उसका खाना जायज नहीं। शिर्क कुफ्र के वसवसे ख्यालात आते हैं, डर लगा रहता है कि ईमान तो नहीं निकल गया। ये जो ख्यालात आते हैं, ऐसे मौके पर पढ़ना चाहिए ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। शैतान इस तरह का वसवसा डालता रहता है, और जैसे ही वसवसा है आप पढ़ लो, शैतान की हिम्मत टूट जाती। गुनाह के बाद फरिश्ते का 6 घंटा इंतजार करना और गुनाह लिखना, नेकी का इरादा कर लेने पर नेकी लिख लेना, ये अल्लाह पाक की तरफ से करम है, फजल है, कि जब आदमी से गुनाह होता है तो 2 फरिश्ते होते, एक नेकी लिखने वाला, एक गुनाह और बदी लिखने वाला। तो जब आदमी से कोई गुनाह हो जाता है तो गुनाह होने के बाद जो गुनाह लिखने वाला फरिश्ता है उसको नेकी लिखने वाला फरिश्ता रोकता है कि रुक, अभी लिख मत, रुक, हो सकता है ये तौबा कर ले, रोकता है वो। लेकिन 6 घंटा ऐसा कहीं कुरान और हदीस में है नहीं। हदीस पाक में आता है कि नेकी लिखने वाला फरिश्ता उसको रोकता है, गुना लिखने वाला फरिश्ता नेकी लिखने वाले फरिश्ते का ताबे है, और नेकी लिखने वाला ताबेदार नहीं है। इसीलिए अगर कोई शख्स नेकी का इरादा कर ले तो नेकी लिखने वाला इरादे की नियत और इरादे का सवाब लिख लेता है। अगर वो नेकी नहीं भी करे तो भी उसको नियत का सवाब मिल जाता है। कुरान में जेर जबर हज्जाज इब्ने यूसुफ ने लगाए, तो क्या जब अल्लाह ने कुरान अपने महबूब पर नाजिल किया तो कुरान में जेर जबर था या नहीं? अल्लाह पाक ने इस तरह लिखा हुआ कुरान पाक नहीं नाजिल किया था। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर यह कुरान पाक इस तरह नाजिल हुआ कि अल्लाह इसकी तिलावत करते थे, जिब्राइल सुनते थे, और सुनने के बाद आकर हुजूर के पास पहुंचाते थे, यानी सुनाते थे। तो हुजूर सुनते थे और फिर हुजूर पढ़ते थे और फिर साहबे किराम को बुला करके उसे लिखवाते थे। उस वक्त लोगों की जुबान अरबी थी और जेर जबर लगाने का मामूल नहीं था, तो कुरान करीम लिखा जाता था लेकिन जेर जबर लगाया नहीं जाता था। वो अहले जुबान थे, उनको पता रहता था कहां जेर है, कहां पेश है, कहां जबर है, हमको नहीं मालूम। तो हज्जाज इब्ने यूसुफ ने कुरान करीम पर जेर जबर हम लोगों के लिए लगवाया। अगर जेर जबर नहीं होता तो हम लोग पढ़ पाते? हमारी जुबान अरबी नहीं है, हम नहीं पढ़ पाते। तो हज्जाज इब्ने यूसुफ ने जेर जबर लगवाया, यानी जो कुरान पाक सहाबे किराम ने लिखा, हुजूर ने लिखवाया, वो बगैर जेर जबर का था और वैसा ही चल रहा था। जब हज्जाज इब्ने यूसुफ का जमाना आया तो उसने जेर जबर लगवाया। जब इस्लाम अरबों से निकल करके अजमियों में जाने लगा, यानी जिनको अरबी नहीं आती थी उनके पास इस्लाम पहुंचा, तब वो भी कुरान पाक पढ़ना चाहते थे, तो कैसे पढ़ेंगे? बगैर जेर जबर के तो नहीं पढ़ सकते थे, इसलिए हज्जाज इब्ने यूसुफ ने जेर जबर लगवाया था। तरतीब कुरान का शर्फ किस सहाबी को हासिल है? कुरान करीम की आयात नाजिल होती थी, कभी सूरत नाजिल होती थी, हुजूर लिखवाते थे और सहाबे किराम को बताते थे कि इसको कहां रखना है, ये आयत किस आयत के बाद लिखना है और ये सूरत किस सूरत के बाद लिखना है। ये तरतीब हुजूर ने बताई थी,
हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हु ने कुरान करीम को इस तरह, जैसा आज हमारे पास दो दख्तियों के दरमियान है, ऐसा कुरान करीम हजरत उस्मान गनी ने लिखवाया था तरतीब से। इसमें कुछ कुरान करीम की आयात और सूरतें और इसी तरह जो है आगे पीछे नाजिल हुई, उनकी तरतीब अलग है और ये जो तरतीब है ये अलग है। ये मुसहफ उस्मानी कहलाता है, यानी ये तरतीब हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हु की कायम करता है और ये तरतीब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ सहाबे किराम को बताई थी, उसी के एतबार से यह कुरान करीम तैयार किया गया। किसी वजह से दर्स कुरान के बाद सवालों का जवाब ना हो सके तो मुअज्जिन साहब को कहें कि ये चिट्ठियां अगले दर्स कुरान तक संभाल कर रख लिया करें, नवाजिश होगी। मस्जिदों मदरसा हुमैदुन मियादी का तामीरी काम जारी है, वहां के अहबाब मस्जिद के इमाम साहब और जिम्मेदारान चंदे के लिए आए हैं। हमारी मस्जिद अल्हम्दुलिल्लाह ऐसी मस्जिद कहलाती है जिस मस्जिद में नमाज पढ़ने वाले, दर्स कुरान में आने वाले, मस्जिद में ऐलान होता है तो मस्जिद और मदरसे का ताउन करते हैं, इसीलिए लोग आस और उम्मीद लेकर के आते हैं। हमसे जो बन सके हमको देना चाहिए और यही असल कमाई है, कल आखिरत में हमें ये मिलेगा। यहां से जाके जो चाय हमने पी ली, जो लस्सी हमने पी ली और जो मिठाई लेके घर चले गए, ये कल आखिरत में नहीं मिलेगा। जो खाया पिया बराबर हो गया, लेकिन जो अल्लाह के रास्ते में दिया वो बाकी है, कल हमें मिलेगा। इसलिए आने वाले लोगों का ताउन करना चाहिए। तामीरात में लगने वाली चीजों के अलावा नकद रुपयों की भी जरूरत है। मस्जिद पर 3,15,000 का कर्ज भी है। अहले खैर हजरात से गुजारिश है कि ताउन करें।